सो अभी हम लोग यहाँ पे अपना पाटा कस रहे हैं। ये देखो एंगल वगैरह। तो बीच में बड़ा वाला सपोर्ट है जो कि चेचिस में बना हुआ है, और यहाँ पे साइड में डाले में ये देखो। तो चलो आज सिस्टम रेडी करते हैं। हम लोग सोच रहे हैं कि आज हम लोग लंबा बांधेंगे, ऐसे चौड़ा बांधेंगे, क्योंकि गली का कोई दिक्कत नहीं है इसलिए। तो अभी हम लोग चौड़ा बांधेंगे। अभी पाटा वाटा कसते हैं। जनरेटर हम लोग ऊपर चढ़ा चुके हैं, ये देखो। तो 8 मॉनिटर और 8 बेस और 4 सारथी हम लोग बांधने वाले हैं। तो चलो पहले पाटा वगैरह डालते हैं, उसके बाद फिर अपन चलते हैं दुकान, और नए दुकान पे ही हम लोग सिस्टम रेडी करने वाले हैं। और यहाँ पे हम लोगों का पाटा जा रहा है, और इधर 8 लाइनरें बनने के लिए नहीं बन रहा है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। इसमें अभी पेंट पुट्टी बचा हुआ है। तो मैं आप लोगों को एक बार इसको निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ऐसा टाइप का ये बन रहा है। अभी 12 इंच में कॉम्पैक्ट साइज में हम लोग इसको बना रहे हैं। तो अभी जब ये बन जाएगा तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। इसको ये अपना काम होता है पूरा कैबिनेट। तो यहाँ पे अभी लोडिंग चालू हो चुका है, ये देखो। तो अभी हम लोग ऐसे सुला के बांधने वाले अपने बेस को, 8 बेस। देखते हैं कितना कैसा निकलता है। लगभग 1.5 फीट तो बाहर निकलेगा ही आराम से। और ये पाटा जो है ऊपर डालेंगे हम लोग इधर। एकदम फिक्स है, वो आधा आधा है ना। तो अभी 4 बेस हो गया लोडिंग, ये देखो। तो चलो अभी 8 बेस 4 बेस और लोडिंग करते हैं, उसके बाद लाइनर वगैरह लोडिंग करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। और लाइट बंद है, नहीं तो आपको गाना भी सुनाते हम लोग। मतलब एम्पलीफायर सीन भी और एक और मशीन। दो सार 2 SLV और 2 ठो ये आइडियो टोन। चल दरी ऊपर में डाल, उसके बाद इसको तो यहाँ पे हो गया सिस्टम रेडी। और अभी इसमें हम लोग 4 सारफी बांधेंगे। ये देखो सामने में 4 सारफी, 4 लाइनर, 2 छोटा वाला लाइनर और एक 50 kVA का जनरेटर। और ये अपने A+ का वो है स्पीकर, जो कि इसमें हम लोग अभी फिट करने वाले हैं, ठीक है। तो इसका साउंड चेक अभी हम आपको दिखाने वाले हैं अपने बेस का। बहुत दिन बाद अपन लोग आज बुकिंग में जा रहे हैं। तो चलो अभी वायरिंग कंप्लीट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। सो गाइस, आज जो हम लोग रेडी करने वाले हैं लाइनर है, वो 2 मिड 4 HF वाला है। तो HF हम लोग A+ का डालने वाले हैं 40 वाट का। तो एक बॉक्स में 4 HF लगने वाला है। इसको चलाने के लिए, HF को चलाने के लिए हम लोग यहाँ पर दे रहे हैं HF का ही किट, A+ का ही किट दे रहे हैं यहाँ पे। EPD 450 ये इसका मॉडल नंबर है किट का। और HF आप लोग देख सकते हो, HF हम लोग 40 वाट का HF है। EPD 450 का यहाँ पे नेटवर्क लगा रहे हैं। और अभी इसका साउंड टेस्ट करते हैं। साउंड टेस्ट कैसा लगता है आप लोग हमें ज़रूर बताना। मोहनी गवा के देखा जादू करे
गाइस आज हम लोग जाने वाले हैं बुकिंग में। तो इसमें हम लोग क्या क्या डाले हैं, क्या क्या सामान लगा है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग 8 बेस देख सकते हो। ये हमारा DRK कैबिनेट हाउस का बेस है, भगवा बेस बोलते हैं और भगवा लाइनर है, भगवा मॉनिटर बोलते हैं। तो पूरा कलर आप लोगों को दिख रहा है भगवा कलर में, तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे जो भी सिस्टम यहाँ पे लगा हुआ है तो वो हम लोगों का खुद का असेंबल है। तो चलिए गाइस अभी इसका साउंड चेक करते हैं। साउंड चेक करते हैं, आप लोग ईयरफोन लगा लीजिए और क्वालिटी कैसा आ रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए अभी साउंड टेस्ट करते हैं। लोग फेफड़ों को बीड़ी सिगरेट का धुआं सोखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक आम धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के फेफड़ों को अगर आप निचोड़ कर देखें तो इतनी मात्रा में आपको साल भर का कैंसर पैदा करने वाला टार मिलेगा। इतना टार आपको बीमार, बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है। Prince Audio.